हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू जो भी है सिस्टम में। तो आज हमने कार का टायर चेंज करना है। कार जो है बिल्कुल खराब हो चुकी है, टायर पंचर हो गया है। उसके अलावा हमें बर्फ भी पहुंचानी है, जो कि हमारे साथ हैं छोटे भाई बहन, मेरी छोटी बहन और मेरी बड़ी बहन। ठीक है, तो मेरे बहन भाई मेरे भाई जो हैं वो आज हम मेरी हेल्प करेंगे टायर चेंज करने में और बर्फ। ओ ये तो व्लॉग में मेरी कुर्सियां तो नहीं तोड़ो भाई। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, बर्फ निकाले सबसे पहले। तो ये है हमारे पास, ओ आओ, एक ये ये भी है। मेरे ख्याल से काफ़ी है, इनका काम हो जाएगा। तो टॉपर पकड़ो इसे, पकड़। ये निकालते हैं बर्फ। प्लास्टिक में भी बर्फ जमाई है मैंने फर्स्ट टाइम, देखें निकल गई तो नहीं है अभी तक। ओ ये भी सही है। तो अब नहीं कहना कि बर्फ नहीं देते। कह रहे जो भी कहने वाले। मेरे ख्याल से ये उनको वापस दे देना चाहिए। ये बर्फ वालों ने दिया था कि आप इसमें बर्फ जमाओ, हमारा ये प्लास्टिक वाला काम कर रहा है, तो ये वापस दे देना मेरे ख्याल से। ठीक हो गया। और उनके साथ साथ हमें ये भी वापस देने हैं। हेलो भाई, हेलो हेलो हेलो। सब उठा लिया है। निकलो निकलो। चाबी क्या है कितने यार, पकड़ चाबी लेके आता हूँ मैं। अजो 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 कौन सिस्टम मत दिया। आप लोगों ने नोटिस नहीं किया, लेकिन वहाँ से खिड़की से हमें कुछ देख रही थी। बहुत आला किस्म के लोग थे, देख रहे थे। तो ये हमारे पास बर्फ़, ये सामान, ये हमें छोटा भाई ये दे आएगा। ये लो मेरी छोटी बहन, मेरी जान, मेरी ज़िंदगी, ये मेरी जान है, मेरी ज़िंदगी। नहीं ना छोकरा छोकरी कौन है। हेलो हेलो। हम अब जा रहे हैं कार की तरफ और वो जा रहा है बर्फ देने। और उसके साथ साथ उधर कुछ मानी देन तो खड़ी जा खाना वाना मिले तो वो भी ले आए। हम घर यहाँ मतलब यहाँ पर फैमिली तो है नहीं मेरी, तो ऐसे ही समझ रहे हो ना, समझ जाओ। हाफ वर्ड्स समझ लेने चाहिए, अक्लमंद के लिए इशारा काफी है। हाँ, ये है हमारी कल्टस जो खराब हो चुकी है मट्टी में। ओह माय गॉड, ओह माय गॉड। तो बहुत बुरी हालत है मेरे टायर की, कार की टायर की, मेरी नहीं, मेरे कार की टायर। खोली सेंट्रल लॉक कौन था? सेंट्रल लॉक खराब हो चुका है। लगाए क्यों? तो जल्दी से सामान हम निकालते हैं, उसके बाद ही फिर दिखाते हैं। ओह ये है हमारे कार का कूलेंट। ये है स्पीकर, बड़ा जो डेक था वो तो हमने अपने ऊपर, वो तो हमने वहाँ पे रख दिया ना अपने रूम में। तो अभी ये चीज़ फंस गया है, पता नहीं क्या। टायर भी हाँ निकल आया। अरे तारों में तो खास है। हाँ सही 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 सही।
हेलो हम ओके थी। अरे टायर को हम ऊपर कर रहे हैं गाड़ी को यार। टायर हमारा पंचर हो चुका है यार। इनके पेरी लूज करना हो, पहले लूज करना था, हमने डायरेक्ट खोल दिया। लेकिन हाँ ये कार जो है हमारी केड़े साइड को नीचे। टायर हमारा पंचर हो चुका है यार। इनके पेरी लूज करना हो, पहले लूज करना था, हमने डायरेक्ट खोल दिया। लेकिन हाँ ये कार जो है हमारी केड़े साइड को नीचे। अरे टायर की हालत क्या हो गई। मैं भाई को बोल रहा था चेंज कर लो चेंज कर लो, मान ही नहीं रहा था। अब बताओ हो गया ना काम। खोल के ही रखना है। अब देख रहे हो मैं इसके ऊपर खड़ा हूँ फिर नहीं खुला, तो अब कहाँ से लाऊंगे इतनी ताकत। बिस्मिल्लाह। या अल्लाह ताकत दे। हाँ मुझे खुले। इट्स नॉट वर्किंग। क्या किया जाए। ये टायर हमने निकाल दिया है और ये लगा दिया है, तो बहुत मुश्किल से ये लगा है। अब देखें, अभी इसको थोड़ा टाइट भी करना है और इसको मैं टाइट कर लेता हूँ अभी कभी और फिर देखते हैं। सारा सीन बीच में कट हो गया। जब टायर लगा दिया था तो फिर हमारे पास आया था इंटरव्यूअर बंदा, उससे इंटरव्यू लिया। सही है, समझ आ रहा है, काम देखते हैं उसका। और उसके बाद खाना मिल गया, हमें खाना खा लिया और अभी हम फ्रेश होने के लिए हाथ धोने जा रहा हूँ वॉशरूम। अभी हम जा रहे हैं दुकान पर किसी काम से कुछ चीज़ें लेनी है। और मेरे साथ है छाया और बारिश हो रही है बहुत ज़्यादा, हालात बहुत ख़राब है, आप लोगों को भी पता है। हालात अजीब हो चुके हैं बहुत। मैं पूरा गीला हो गया हूँ और उम्मीद है कि बरसात थोड़ी कम हो जाएगी फिर सही है। उसके बाद बड़े तेज़ हो जाएंगे, हम वापस सही जगह पर पहुँच जाएँ। उसके बाद फिर भले तेज़ हो जाए। हालत हमारी ख़राब हो चुकी है और सारे रोड्स वगैरह देख रहे हो बारिश में ख़राब हो चुके हैं। तो बस हम भी अब सोच रहे हैं यहाँ से निकलें, वापस फ्लैट की तरफ जाएं। भाई ये व्लॉग यहीं पे एंड होता है। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।